हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स की ओर से आज आपके लिए मैं पेश करता हूं यामाहा नेचुरल साउंड इंटीग्रेटेड एम्पलीफायर। मॉडल नंबर है AS300। देख सकते हैं AS300 मेरे पास है। काफ़ी शानदार है, फुल वर्किंग है। तो चलिए चलाकर दिखाता हूं, कुछ फंक्शन आपको बता देता हूँ। दोस्तों इसकी जानकारी देता हूँ। ये है 60 वाट पर चैनल में, 60 वाट पर चैनल है, 4 चैनल है, 8 ohms में, और 9 kg के आसपास इसका वेट है, 9 किलो। तो यहाँ से करेंगे हम मेन पावर ऑन ऑफ। ये इसका मेन वॉल्यूम है। ये इनपुट सिलेक्टर से, जैसे आपने ये टूनर, ये इंडिकेटर यहाँ शो हो जाएंगे, CD लाइन 1, लाइन 2, लाइन 3, इस तरीके से आप इनपुट को चेंज कर सकते हैं। ये डॉक और ये फोनो यानी रिकॉर्ड प्लेयर, आप इससे चला सकते हैं। ये इसके लाउडनेस के लिए कंपनी ने लाउडनेस वॉल्यूम में दिया हुआ है, बैलेंस के लिए, ट्रेबल के लिए, बेस के लिए। ये प्योर डायरेक्ट के लिए आप इसको प्रेस करेंगे तो ये बेस, ट्रेबल वगैरह प्रीज की वर्किंग नहीं करेगी, और इसको अनप्रेस पे ये इसकी फ्री वर्किंग करने लगती है, ट्रेबल बेस वगैरह। ये स्पीकर्स के लिए हैं। ये स्पीकर A चैनल, B चैनल, A+B चारों एक साथ भी आप इसमें चला सकते हैं। तो चलिए मैं कुछ प्ले करता हूँ। ये वॉल्यूम करेंगे। दिखाता हूँ आपको पहले बैलेंस, लेफ्ट, राइट, सेंटर। ये इसके ट्रेवल के लिए, ये लो, ये हाई, ये बेस के लिए, सबको हो रही है, हाँ सबको हो रही है खबर, चुपके चुपके। प्योर डायरेक्ट, बेस ट्रेबल काम नहीं करेंगे। मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके। दोस्तों सुन रहे हैं आप, बहुत सुरीली आवाज़ है इस पीस में, बहुत अच्छा। ये यामाहा का ये मॉडल आता है AS300। ये इनपुट दिखा देता हूँ। ये लाइन 1, लाइन 2, लाइन 3, इस तरीके से इनपुट चेंज कर सकते हैं। टूनर, डॉक और ये फोनो, टर्न टेबल चला सकते हैं। ये CD पे आँखों में कई रंग जगे। ये स्पीकर्स के लिए ऑफ स्पीकर, रिले भी इसमें ऑन ऑफ होता है करने पर। ये ऑन, B, और ये A+B। बहुत शानदार लाजवाब आवाज़ है। तो चलिए बैक साइड कनेक्शन दिखाता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों इसकी बैक साइड, यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ। ये 4 ohms और 8 ohms के लिए ये इम्पीडेंस आप यहाँ से भी इसको चेंज कर सकते हैं। स्विचेस कंपनी ने दिया है स्पीकर चलाने के लिए। A चैनल में मैंने 2 स्पीकर लगाए थे, आप B में भी 2 लगा सकते हैं। और बाकी यहाँ देख लेते हैं, एक सबवूफर आउटपुट भी कंपनी ने यहाँ पर इसमें इस मॉडल में आती है, वो दी हुई है। उसका स्विचेस भी है ऑन ऑफ के लिए। बाकी यहाँ CD प्लेयर मैंने अटैच किया हुआ था। फोन और टर्न टेबल यहाँ चला सकते हैं। ये टेप मॉनिटर के लिए इसके फंक्शन है सब इनपुट्स के, और ये टूनर के लिए। इसकी डिटेल देख लेते हैं। मॉडल नंबर AS300, मेड इन मलेशिया का ये प्रोडक्ट है, सीरियल नंबर है। चलिए प्राइस बताता हूँ। तो देखो दोस्तों, आज का शानदार पीस। मैं आपको ये लाउडनेस का फंक्शन, ये वर्किंग इसकी बताना मुझे याद नहीं रहा, ध्यान नहीं रहा, मैं दोबारा बता देता हूँ। देख सकते हैं सॉन्ग लगा रखा है अभी, देख सकते हैं इसका लाउडनेस है, काफ़ी शानदार होता है लाउडनेस इसमें आप इसको यूज़ करेंगे तो ये म्यूज़िक ज़्यादा हो जाएगा, आवाज़ कम हो जाएगी। आप इसको ज़्यादा करेंगे, देख सकते हैं ये बिल्कुल लो, देख सकते हैं। तो कंप्लीट मैंने इसकी वर्किंग आपको दिखा दी। चलिए प्राइस बताता हूँ। ये जिस भाई ने लेना हो, परचेस करना हो, तो मैं इसको देता हूँ केवल 18,000 ओनली। 18,000 रुपये का प्रोडक्ट आपको मिलता है। लेने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।